इस महिला को मॉन्स्टरों से ऐसे भागते भागते काफी दिन बीत गए हैं। अब उसके बच्चे का ऑक्सीजन भी खत्म होने वाला है, जिससे उसकी जान भी जा सकती है। इसलिए महिला यहाँ से बाहर निकलकर ऑक्सीजन लाने का फैसला करती है। वो अपने बच्चों से इस जगह से बाहर न निकलने को कह जाती है। फिर भी ये लड़का इस जगह से बाहर आ जाता है और ऊपर जाकर सभी चीजों को चेक करने लगता है। तभी उसे वहाँ एक डेड बॉडी नजर आती है, जिसे देखकर वो डर जाता है और उससे कुछ सामान नीचे गिर जाता है, जिसकी आवाज सुनकर मॉन्स्टर वहाँ आ जाता है। अब ये लड़का डरकर अपने बंकर में चला जाता है। लड़के को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, इसलिए वो बच्चे के ऑक्सीजन मास्क से ऑक्सीजन लेने लगता है। वो महिला भी जगह पर आ जाती है, लेकिन जब वो अंदर से आवाज सुनती है तो डर जाती है और अंदर की ओर भागने लगती है। महिला देखती है कि वो क्रीचर बेसमेंट में है, इसलिए महिला ऊपर एक ऑक्सीजन सिलेंडर रख देती है और गन से हवा में फायरिंग करती है, जिसकी आवाज से वो मॉन्स्टर ऊपर आ जाता है। अब महिला उस सिलेंडर पर गोली चलाती है, जिससे सिलेंडर फट जाता है और आग लग जाती है, लेकिन उस आग से मॉन्स्टर को कुछ नहीं होता। महिला उससे बचकर बेसमेंट में अपने बच्चों के पास चली जाती है।